राम राम दोस्तों, हमारे तो काम था तो यहाँ पर बारिश होने लगी है तो हमने आज बीच काम बंद करना पड़ेगा। तो अभी तो हमारे 2 ईंट और पेरने की बची है। हमारे नौकर भाई जो ईंट पेर रहे थे तो मैं तो आ गया था मार की तगारी भर के कान पट्टी के नीचे दुखने के लिए। मैं क्यों गीला हूँ तुम ही बताओ यार। है 3:30 ये सिब्बो हो जो माल ले आ गया हमारे बदले में भिंजी नहीं रही जैसे तगारी भर गए हैं। हमने कट्टियान से दीवार डाक दी। वो देखो ये सिब्बो खड़ी हो माल गोरे वाली। यहीं पे ब्लॉग समाप्त करते हैं। राम राम।